फ़ोन गीला होता है, वो व्लॉगिंग नहीं रुकनी चाहिए। वो 2025 लिखा हुआ है ना, कहाँ है ये? यहाँ पे बॉल ड्रॉप होता है। वेदर चेक करें, वो जो TSX है ना, वहाँ पे एक दिन अपनी एडवर्टाइजमेंट चलाएंगे इंशाल्लाह। चेक करें जी व्यू। ये टाइम स्क्वायर है, सबसे मशहूर हमारा। झूठ बोल रहा है। मैंने कहा एक और ब्लॉग निकालना है। अच्छा, तो यहाँ पे टाइम स्क्वायर में रुके हैं। मैंने कहा आपको टाइम स्क्वायर दिखाते हैं, फिर घर जाएंगे। ठीक है, समझ गया। ये बाहर देख लें जी, बाहर का वेदर। आज निकलते हैं बाहर। ओके, ये है जी, स्नो हो रही है फुल। मैं कहता हूँ ज़बरदस्त माहौल बना हुआ है टाइम स्क्वायर का। और ये मेन आई थिंक आगे, मैं आगे चलता हूँ। ये है कहाँ पे हम? भाई यहाँ पे क्या हो रहा है? भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई? इस वक्त 42nd स्ट्रीट है और सो राइट नाउ वी आर इन टाइम स्क्वायर। चेक करें, स्नो पड़ रही है फुल। 7th एवेन्यू एंड टाइम स्क्वायर पे हम। तुम्हारे कुछ पूछा मैंने कुछ। ओके, ये खुला हुआ है, ये ध्यान से फिसल ना जाऊँ मैं, तोड़वा बैठूँ कुछ। ओके, ये टाइम स्क्वायर। मैं कहता हूँ ज़बरदस्त माहौल बन गया व्लॉगिंग वाला। फ़ोन गीला होता है, वो व्लॉगिंग नहीं रुकनी चाहिए। आपने बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी, मैं फुल कवरेज दूंगा। और कुछ समझ नहीं आ रही, लेकिन जो मेन स्क्रीन है ना टाइम स्क्वायर की, जो अरे कहना क्या चाहते हो? जो मेन स्क्रीन है ना टाइम स्क्वायर की, वो सामने है। ये देखें, ये सारा टाइम स्क्वायर है, 42nd स्ट्रीट। चेक करें। ओह शिट, मेरा फोन पूरा भीग गया। क्या क्या बोला तूने? मेरा फोन पूरा भीग गया। नहीं, पहले क्या बोला? ओह शिट, चल। नहीं, कुछ नहीं होता। मैं एक ही वीडियो बनाऊंगा 9-10 मिनट की, व्लॉग लगा देंगे। पैसा ही पैसा होगा। और ये देखें, ये हैं जी स्क्रीन्स। ये लोग ले रहे हैं पिक्चर। चेक करें, जल्दी जल्दी से व्लॉग बना रहा हूँ। स्क्रीन हुई थी गीली। मैं कैमरा जो है मेरा, लुक एट दैट, देखें, चेक करें हमारे मसाइल। और थोड़ी सी हल्की, बहुत थोड़ी। ये देखिए, यहाँ पे हर टाइम रश लगा रहता है, ट्रैफिक। सूटे चल रहे हैं भाई। ये है जी टाइम स्क्वायर, देख लें। इस पे मैं एक स्पेशल आगे करूँगा, लेकिन वेदर बड़ा ज़बरदस्त था। वो 2025 लिखा हुआ है ना, कहाँ है ये? यहाँ पे बॉल ड्रॉप होता है। मैं थोड़ा और जाता हूँ पीछे। भाई। ये देखें जी, फुल ट्रैफिक लगी हुई है। अब आई थिंक स्नो इस साइड की हो गई है। तो ये चेक करेंगे, पुलिस की गाड़ियाँ खड़ी हैं NYPD की। ये टाइम स्क्वायर है जी, मशहूर हमारा टाइम स्क्वायर। और वो तेरी बड़ी ठंड है। नहीं, वेदर चेक करें। और एक ये ब्रेड्स हैं, चेक करें। इतनी बड़ी बड़ी ब्रेड रखी हुई है। ये देखें, किसी ने खाना रखा है, सारा वैसे ही ख़राब हो गया, फ्रीज हो गया। सो दिस इज़ द एंटायर टाइम स्क्वायर। ये गिफ्ट के लिए आप ले सकते हैं, गिफ्ट देते हैं लोग। अच्छा, मेरा ना, ये देखें, इस तरह स्क्रीन्स वगैरह लगी हुई हैं यार। मैं कहता हूँ चेक करें ज़रा, वो नज़र आ रहा है, वो है बॉल गिरता है जहाँ पे।
ये पूरा टाइम स्क्वायर देख लें जी। कोई कवरेज दे ना दे, मैं ज़रूर दूंगा कवरेज। और क्या जाए, मतलब चेक करें जी। फुल एंजॉय हो रहा है यहाँ पे। मौसम तो ऐसा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन हो रहा है, बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे। इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? अच्छा खैर, हाँ ये देखें TSX, वो जो TSX है ना, वहाँ पे एक दिन अपनी एडवर्टाइजमेंट चलाएंगे इंशाल्लाह। वो स्पेशल आएंगे मैंने आइटम अच्छे वेदर में। ये देख लें आज का वेदर। अब सामने लेके जाता हूँ, ये चेक करें। फुल फोटो सेशंस हो रहे हैं, हर एक के ग्रुप आए हुए हैं। और ये खुल कर रहा है हमारा सिग्नल, ये देखें। बहुत ठंड है। खुल गया आई थिंक, हाँ खुल गया वाइट हो गया। इसका हाल चेक करें। ओह आई एम सो सॉरी, कुछ समझ नहीं आ रही, पता नहीं कहाँ फ़ोटो चल रही है। आए जी, ओहो मैं फिसलने लगा था, कैमरा नीचे नहीं था। ये देखें। अच्छा मेरा कोई प्लान नहीं था कि मैं व्लॉग निकाल दूं, लेकिन मैंने कहा चलें यार दिखा देता हूँ। टाइम स्क्वायर की बड़ी डिमांड है। आप कहें ना जी वो कहाँ है, वो स्क्रीनें जहाँ लगी होती हैं, ये है वो। ये देख लें, आई थिंक गीला हो गया फ़ोन। हाँ तो प्लीज़ ये ऐसे करें, मैं बार बार इसको साफ़ कर रहा हूँ। ये क्या है जी, यहाँ पे ये क्या लगा हुआ, इतनी वो पड़ रही है स्नो। ये देखें, ये था, ये क्या है, ये गैप है। इट्स अ स्टोर क्लोथिंग का। वो ओल्ड नेवी है, वो गिफ्ट शॉप है। ये अभी इस तरह ही, सॉरी मैं दिखा सकता हूँ जल्दी में। ये फ़ोटोशूट पूरे हो रहे हैं, पूरी तैयारियाँ हो गई हैं। और अब चलते हैं वापस। ये शॉर्ट ही होगा व्लॉग, क्योंकि मैंने जस्ट आपको दिखाना था। चेक करें जी व्यू। मैंने कहा थोड़ा और व्लॉग निकाल लेते हैं। ओके ये देखें, दिस इज़ बैंक ऑफ अमेरिका। इनका बड़ा ज़बरदस्त ऑफिस है, बहुत बड़ा है यार। अभी ना असल में एक तो वो मैंने वायर लगाई हुई है, मैं नहीं चाहता गीला और मेरे दोनों डिवाइसें ख़राब हो जाए। लेकिन आपने एक चीज़ चेक किया, डेडिकेशन। आप लोग ठीक है, मैं अपने आप को कंट्रोल उदय। आपने डेडिकेशन चेक की है मेरी, कि देखें जी भाई ने कवर किया सारा। चेक कर लें, नज़र कुछ नहीं आ रहा, लेकिन मैं हूँ ना, कवर किया ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग के अंदर, ठीक है? तब तक के लिए लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।